क्या तुमने नोटिस किया है, जैसे ही कार का विंडो थोड़ा सा डाउन करते हो अंदर हवा का अजीब सा हू नॉइज आने लगता है। इसको विंड बफेटिंग कहते हैं। जब विंडो ओपन होता है कार के अंदर एक प्रेशर वेव बनती है जो हवा को बार बार वॉल से टकरा कर ये वाइब्रेशन वाला साउंड क्रिएट करती है। एसयूवीज और हैचबैक्स में ये इफेक्ट ज़्यादा होता है क्योंकि कैबिन बड़ा होता है और हवा को बाउंस करने की स्पेस मिलती है। अगर आप दोनों साइड के विंडोज थोड़ा सा ओपन कर दो तो प्रेशर इक्वल हो जाता है और ये इरिटेटिंग नॉइज ऑलमोस्ट डिसअपियर हो जाता है। और दोस्तों, हमारे 100 सब्सक्राइबर्स ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाले हैं। प्लीज़ लाइक करो, सब्सक्राइब करो और इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करो एम्प्ट मोशन। आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है।